अच्छा मैं बोल रहा था पहले चेक करो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما تھا جو جہاد میں نہ جانے کے لیے ہیلے بہانے بنا رہے تھے۔ اب ان آیات میں ان منافقین کا ذکر ہے جو جہاد میں نہیں گئے اور وہ اس پر جھوٹے عذر پیش کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 94 تا 96 میں منافقین کے بارے میں تین حکم دیے گئے ہیں۔ نمبر 1، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بیکار اور جھوٹے عذر پیش نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تمہارے تمام حالات و واقعات سے آگاہ فرما دیا ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ نمبر 2، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ ان سے اعراض کریں، یعنی نہ ہی ان پر ملامت کریں اور نہ ہی ان سے تعلقات رکھیں۔ نمبر 3، منافقین قسمیں کھا کھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے راضی نہیں ہونا۔ اس کے بعد 7 مومنین مخلصین کی قبول توبہ۔ گزشتہ آیت میں منافقین کا ذکر تھا، اب یہاں سے ان کے مقابلے میں مومنین مخلصین کا ذکر ہے۔ جو مسلمان غزوہ تبوک میں شریک نہ ہو سکے وہ 10 تھے۔ ان میں سے اس آیت میں 7 حضرات کا ذکر ہے جنہیں اپنی غلطی پر ندامت ہوئی اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غزوہ تبوک سے واپسی سے پہلے اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستونوں کے ساتھ باندھ لیا تھا، یہ کہہ کر کہ جب تک خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں معاف کر کے نہیں کھولیں گے اس وقت تک ہم یہیں بندھے رہیں گے۔ پھر ان کی توبہ قبول ہوئی اور انہیں کھول دیا گیا۔ بقیہ 3 کا ذکر آگے آ رہا ہے۔ اس کے بعد مسجد زرار سے متعلق بیان ہے، والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإسقاطا لمن حارب الله ورسوله من قبل۔ یہاں منافقین کی ایک خطرناک سازش کا ذکر ہے۔ انہوں نے مسجد کے نام پر ایک عمارت تعمیر کی جس کا مقصد ایک ایسا محاذ بنانا تھا جس کے ذریعے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جائے، مسلمانوں کی جمعیت کو توڑا جائے، اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں کو پناہ دی جائے وغیرہ۔ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ کسی وقت تشریف لا کر نماز پڑھیں تاکہ اسے برکت حاصل ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے چاہا تو میں غزوہ تبوک سے واپسی پر آؤں گا۔ غزوہ تبوک سے واپس پہنچنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کی حقیقت کھول دی اور نماز پڑھنے سے بھی منع فرما دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 صحابہ کرام کو بھیج کر اس عمارت کو منہدم کروا دیا۔ اس کے بعد مسجد قباء اور اہل قبلہ، اس متعلق ارشاد ہے کہ اس کے مقابلے میں مسجد قباء کی فضیلت بیان فرمائی جس کی بنیاد تقویٰ اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی پر ہے۔
जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना हिजरत करके तशरीफ लाए तो उस वक्त कुछ दिन कुबा में क़याम के दौरान इस मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी। फिर अल्लाह ताला ने अहले कुबा की तारीफ फरमाई कि मस्जिद कुबा में नमाज पढ़ने वाले ऐसे लोग हैं जो ज़ाहिरी और बातनी पाकिजगी और सफाई का खूब अहतमाम फरमाते हैं। इसके बाद कुरान करीम की आयत मुबारक है, इन्ना अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नत। पहले बगैर उजर जिहाद से रुकने की मजम्मत का जिक्र था, अब मुजाहिदीन की फजीलत का बयान है। इस आयत में बेअत उकबा का जिक्र है। बेअत नबी के 13वें साल तीसरी मरतबा यहाँ मदीना मुनव्वरा से आए हुए 70 मर्द खवातीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत और खसूसी तौर पर जिहाद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और हिमायत करने पर बैत की। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर हम इस पर अमल करें तो हमें क्या मिलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत मिलेगी। उन्होंने कहा, हम इस सौदे पर राजी हैं। इस पर यह आयत नाजिल हुई कि अल्लाह ताला ने मोमिनों से जन्नत के बदले में उनकी जान और माल खरीद लिए हैं। इसके बाद बकिया 3 मोमिनीन मुखलिसीन की कबूल तौबा, जो कि 10 सहाबा कराम में से 7 की तौबा कबूल हुई, उसकी जो उस आयत में जिक्र था 7 सहाबा कराम का और 3 का नहीं था, तो बकिया 3 सहाबा कराम का इस आयत में जिक्र है। इस आयत में मोमिनीन मुखलिसीन में से 3 हजरात का जिक्र है जो ग़ज़वे तबूक में शरीक होने से रह गए। उन्होंने साफ साफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी गलती का एतराफ़ किया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाए तो अल्लाह ताला गमों को हल्का फरमाते हैं। इसके बाद सूरत यूनुस है, उसकी वजह 10वीं। इस सूरत में बतौर खास हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का जिक्र है, इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरत यूनुस है। सूरह यूनुस मक्की है और मक्की सूरतों की तरह इसमें भी तौहीद, रिसालत और आखरत के मजामीन पर ज्यादा जोर दिया गया है। मुशरिकीन के एतराजात के जवाबात और उनकी हठधर्मी पर साबका कौमों के हालात और वाकयात को बयान करके वईदात सुनाई गई हैं। अकाइद और तरगीब और तरहीब का पहलू गालिब है। इसके बाद मुशरिकीन के शुबा या इनके शक का जवाब है। इस आयत में मुशरिकीन के एक शुबा का जवाब दिया जा रहा है। शुबा यह था कि अल्लाह ताला ने हमारे तरफ इंसान को नबी बनाकर क्यों भेजा है, किसी फरिश्ते को नबी बनाकर क्यों नहीं भेजा। तो उन्हें जवाब दिया कि इस पर शुबा और ताज्जुब ना करें, इसलिए कि अगर किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेजते तो जो रिसालत का मकसद था वो फौत हो जाता। इंसान फरिश्ते की बात कैसे समझता, इसलिए जमीन पर बसने वाले इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने इंसान ही को नबी बनाकर मबऊस फरमाया है। इसके बाद तौहीद और कुदरत बारी ताला पर दलाइल हैं। यहाँ इन मौजूआत पर बात की गई कि अल्लाह ताला की रबूबियत, आसमान और ज़मीन की तख्लीक, सूरज और चाँद का अपने महवर और मरकज में मुकर्रर वक्त के मुताबिक चलना, दिन और रात का आना जाना, पूरी कायनात के निज़ाम का चलना, ये साबित करता है कि अल्लाह ताला कादिर, यकता और अकेला है। अल्लाह ताला को किसी शरीक की क्या ज़रूरत हो सकती है। फिर अहले ईमान और अहले कुफर के ठिकानों को बयान फरमाया, कुफार का ठिकाना जहन्नुम है और ईमान वालों का ठिकाना जन्नत। इसके बाद जब मुशरिकीन को दावत देने के लिए उनके सामने कुरान करीम की वाज़ह आयात तिलावत की जाती तो बजाय मानने के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा करते कि इस कुरान को वापस करके उसके बदले दूसरा ले आएँ या इसमें तरमीम कर दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जवाब दिया कि मुझे दोनों कामों में से किसी का इख्तियार नहीं, मैं तो इस वही की पैरवी करता हूँ जो मुझ पर नाजिल की गई है। इसके बाद तगैयुर और तब्दील में फ़र्क को बयान किया गया कि तगैयुर कहते हैं कि एक चीज़ को रख लेना और दूसरी भी ले आना, तब्दील कहते हैं कि एक चीज़ को वापस करके उसके बदले में दूसरी ले आना। जैसे एक शख्स अपने वालिद के लिए कपड़ा लाया, वालिद साहब को पसंद ना हो और ये शख्स वो कपड़े खुद रख ले और वालिद साहब के लिए दूसरे लाए तो इसे तगैयुर कहेंगे। और अगर ये शख्स वो कपड़े दुकान पर वापस करके दूसरे ले आए तो इसे तब्दील कहेंगे। इसके बाद मुशरिकीन से सवालात हैं। मुशरिकीन का अकीदा था कि सारी कायनात का खालिक अल्लाह ताला है, लेकिन अल्लाह ने बहुत से इख्तियारात बुतों को भी दिए रखे हैं कि अल्लाह ताला तो हर चीज़ का खालिक और मालिक है, लेकिन अल्लाह ताला ने बहुत से चीज़ों के इख्तियारात बुतों को भी दे रखे हैं जो अल्लाह के शरीक हैं, लिहाजा उनको राज़ी रखने के लिए उनकी इबादत करनी चाहिए। इस आयत में उनसे पूछा गया है कि कौन है जो तुम्हें आसमान और ज़मीन से रोज़ी देता है, कौन तुम्हारे कानों और आँखों का मालिक है, कौन है जो जिंदा को मुर्दा से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से,
कौन है जो हर काम का इंतजाम करता है? तो ये लोग कहेंगे अल्लाह। तो तुम इनसे कहो कि फिर भी तुम अल्लाह से डरते नहीं, जब हर चीज का मालिक अल्लाह ताला है तो फिर इबादत के लायक और मुस्तहिक भी अल्लाह ताला ही है। इसके बाद कुरान करीम की सदाकत के हवाले से अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारका में चैलेंज किया, मुश्रिकीन एतराज करते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से कुरान को घड़ लिया है, ये अल्लाह ताला का कलाम नहीं। उन्हें चैलेंज दिया गया कि अगर तुम ये समझते हो कि कुरान करीम हमारे पैगंबर अपनी तरफ से घड़ कर ले आए हैं तो तुम भी अल्लाह ताला के सिवा जिनको चाहो मदद के लिए बुला लाओ और एक सूरत इस जैसी बनाकर ले आओ अगर तुम इस बात में सच्चे हो। जब एक सूरत तुम सारे मिलकर नहीं ला सकते तो फिर ये कैसे मान लिया जाए कि ये कुरान करीम किसी इंसान का घड़ा हुआ है? इसके बाद मुशरिकीन के मुतालबे का जवाब है, वयकूलूना मता हादल वादु इन कुंतुम सादिकीन। गुज़िश्ता आयात में मुशरिकीन को वादा सुनाई गई थी कि उनको अजाब में मुब्तला किया जाएगा, अब यहाँ उन मुतालबे का जिक्र है कि वो अजाब कब होगा। उनका मकसद तकजीब थी। उन्हें अगली आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी जवाब दिया गया कि मैं तो अपनी ज़ात के लिए नफ़ा हासिल करने का और किसी ज़रर यानी नुकसान को दफ़ा यानी दूर करने का इख्तियार भी नहीं रखता, तो मैं दूसरों के नफ़े और नुकसान का कैसे मालिक हो सकता हूँ? लिहाजा अजाब वाक़े करना मेरे इख्तियार में नहीं। इसके बाद उसने इल्मे बारी ताला मुशरिकीन मरने के बाद दोबारा उठने को इस वजह से नामुमकिन समझते थे कि जब इंसान मरकर मट्टी में मिल जाएगा तो कयामत के दिन ये कैसे पता चलेगा कि मट्टी का ये जर्रा फला इंसान का है और ये जर्रा फला इंसान का। तो उन्हें जवाब दिया गया कि अल्लाह ताला के इल्म और कुदरत को अपने इल्म पर कयास ना करो। अल्लाह ताला का इल्म इतना वसी है कि कायनात की कोई चीज ख्वाह छोटी हो या बड़ी अल्लाह ताला से मख्फी नहीं है। तो फिर अल्लाह ताला के लिए उन जर्रात को इकट्ठा करके इंसान बनाना क्या मुश्किल है? इसके बाद नूह अलैहि सलाम का किस्सा बयान है। पहले मुशरिकीन और कुफार उनके अतरादात का जिक्र था, अब यहाँ उम्मे साबिका यानी साबिका उम्मतों के हयात और वाकयात को बयान किया जा रहा है, ये बताने के लिए कि झुटलाने वालों का वही हाल होगा जो साबिका यानी पिछली उम्मतों का हुआ था। हजरत नूह अलैहि सलाम ने अपनी कौम को बहुत तवील अरसे तक वाज़ नसीहत की और अल्लाह ताला की तौहीद की दावत दी, सिवाय चंद एक अफराद के कौम ने ना माना। बिलाखिर अल्लाह ताला ने मुनकिरीन और मुकज़्ज़िबीन और मुकज़्ज़िबीन को तूफान में गर्क कर दिया। इसके बाद हजरत मूसा अलैहि सलाम और फिरौन की दास्तान है। यहाँ से लेकर कई आयात तक हजरत मूसा हारून अलैहि सलाम के वसन और फिरौन और उसकी कौम की बदबख्ती और उसके गर्क होने को बयान किया जा रहा है। अल्लाह ताला ने फिरौन के बदन को महफूज कर लिया जो कयामत तक आने वाली इंसानियत के लिए इबरत है कि ये है वो शख्स जिसने बादशाह बनने के बाद खुदाई का दावा किया था और इसका अंजाम देखो क्या हुआ है। फिरौन अजाब का अपनी आंखों से मुशाहिदा करने के बाद ईमान लाया। अल्लाह ताला का कानून ये है कि ऐसी हालत का ईमान कबूल और मुतबर नहीं होता। इसके बाद हजरत यूनुस अलैहि सलाम कौम का किस्सा है। गुज़िश्ता आयत में था कि इंसान का ईमान इसी वक्त कबूल होता है जब वो मौत से पहले और अजाब इलाही का मुशाहिदा करने से पहले ईमान लाए। पिछली उम्मतें अजाब देखने से पहले ईमान नहीं लाई, इसी वजह से अजाब का शिकार हुई। अलबत्ता हजरत यूनुस अलैहि सलाम की एक ऐसी कौम थी कि वो अजाब के नाजिल होने से थोड़ा पहले सच्ची तौबा करके ईमान ले आई थी, इसलिए उनका ईमान कबूल हुआ और उनसे अजाब को हटा लिया गया। इसके बाद नबी का काम सिर्फ तबलीग है, इस मुताबिक इरशाद है, कुल या अय्युहन नास क़द जाअकुमुल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात समझा रहे हैं कि लोगों तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक आ गया है, अब जो शख्स हिदायत का रास्ता अपनाएगा उसकी हिदायत का फायदा खुद उसे पहुंचेगा और जो गुमराही इख्तियार करेगा उसकी गुमराही का नुकसान खुद उसी को पहुंचेगा और मैं तुम्हारे कामों का जिम्मेदार नहीं हूँ, यानी मेरा काम दावत और तबलीग है, मानना या ना मानना तुम्हारा काम है, तुम्हारे बारे में मुझसे पूछ नहीं होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ सुना है पढ़ा है हम सबको अल्लाह ताला इस अमल की तौफीक नसीब फरमाए और इस बाबरकत महीने की मुबारक सआदतों से हम सबको हम तमाम मुसलमानों को मुस्तफिद होने की तौफीक अता फरमाए, हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। वआखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कंटना